अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूँ डॉक्टर हिना ओवैस काजी। मेरे चैनल हेल्थ इज़ वेल्थ में आप सबका स्वागत है। अभी मैं आज आपको बताऊंगी कि बच्चों को दूध पिलाने के बाद डकार लेने से क्या फ़ायदे होते हैं। बच्चों को अगर डकार अपन बर्पिंग अगर करवाते हैं तो उसके बाद बच्चा जो वोमिटिंग कर लेता है, स्पीट आउट कर लेता है मिल्क को, तो वो नहीं करता है। देन उसके बाद बच्चे का डाइजेशन अच्छा रहता है, बच्चे के अंदर पेट में जो गैसेस बनती है वो नहीं बनती है अगर अपन बर्पिंग करवाएंगे तो। देन उसके बाद में अगर बच्चे के पेट में दूध पिलाते टाइम पर हवा चली जाती है तो बर्पिंग करने से वो हवा बाहर निकल जाती है। इसी तरह के वीडियोस अगर आपको देखने गाइस मेरे, तो आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। मैं उसका लिंक आपको नीचे डाल दूँगी।